Good morning! Alisha, Farhana, Nainshi, Sakir, Karina, Sushma, Jharna, Rajendra. Good morning, cute angel, Paulani, Saurabh, Swapnil, Ritika, Nupur, Sukanya, everybody, a very warm good morning to each one of you. Welcome to the most amazing session on plant morphology. Very, very, very important class, very informative class, an extremely beautiful class on floral formulas and diagrams. Fruits karne wale, floral formulas karne wale, diagrams karne wale, awesome class hone wali hai. Yes, everybody? Good morning, good morning, good morning. First of all, thank you so much for 63K. So we've become a beautiful, cute family, but still a small family of only 63K. But never mind, thank you so much for making, for loving us, for liking, sharing, subscribing, and making this awesome VBiotonic family a family of 63,000 members. Suprabhat, everybody. Hello. 1:15 already, is it? Oh, lovely. Yes, but today's class, don't go anywhere. Like, share, subscribe, karo ya na karo, wo dusri baat hai. But aaj ki class, attend zarur karo. Because floral formulas or diagrams ke ilawa, we are going to be doing fruits, which is very, very, very important. So, chalo aage badhte hain. Aur bachcho, I don't know, meri team mujhe bol rahi hai aur main bol rahi hu, main ye announce nahi karungi, but they are telling me ki ek mahina khatam hone wala hai. Parskal. Aur wo keh rahe hain, ek mahine mein unko 67,000 chahiye. I know ye nahi hoga. But they are just being very enthusiastic. They're like, nahi ma'am, bachche karke denge. But mujhe pata hai, kal mein 67K karna bada mushkil hai. But still, try karte hain. Dekhte hain agar hum 67 ke number tak pahunch sake. So please make sure that you like, share and subscribe our channel. Right? Ye ek bahut zyada important topic hai. Please hamara Telegram group join kariye. Aur wo bahar danda leke khade aur mujhe bol rahe hain, bolo bachcho ko. And I'm telling them, nahi. Yes, everybody, चलिए ये हमारा बहुत ही amazing Telegram group है और इस Telegram group के साथ please जुड़िए because अगर आप इस Telegram group के साथ जुड़ेंगे तो आप अपने you can solve your problems with us. This is the very small, very cute little family of VBiotonic. So we have Nikki from Bihar, we have Pritesh Bhaiya, everybody's favorite from Maharashtra, half Marathi, half Punjabi, half Kannadiga now. Yes, and we have Usha, who's from Karnataka. And you have yours truly, supported by we for Vedantu. So make sure that you like, share and subscribe to our amazing channel because we truly are working very hard for each one of you. Yes, menti hum thodi der baat karenge. First, we will do this. Look at this amazing gif we have for you. See? See the sepals falling down? See the ovary enlarging and turning into a fruit? Can you see that? Can you see this beautiful gif? Yes, apple. The receptacle is enlarging. So it's a false fruit. You can see the receptacle enlarging, right? And again, I'll show you. See the petals, sepals, everything will fall down. See, it'll fall down and the receptacle will become big. Wow. Yes, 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 yes. This is a pome. Yes, this is an apple. Pome. So, shuru kare. Aaj ki awesome class on fruits. Let me tell you, fruits bahut important hai aur sare fruits, dehiscent, indehiscent, floral formulas, sab kuch aaj ki class mein aapke liye hai. Bahut zyada achhi class hai, bahut amazing class hai. To chalo aaj ki class shuru karte hain. Bahut zyada, bahut zyada, bahut zyada important class hai. Right, so don't go anywhere, stay connected and we will do the fruit. Mature or ripened ovary is called a fruit. So, jo ovary mature ho jati hai, ripe ho jati hai, usko hum fruit ka naam dete hai. Ovary wall, the ovary wall, it enlarges, ovary wall, it enlarges and forms the wall of the fruit. So, the wall of the fruit is known as pericarp, MCQ. Pericarp, the ovary wall. Ye topic mujhe pata hai. Achha, kitne logon ko ye topic difficult lagta hai? Pehle ye bata do. Ye topic kitne logon ko difficult lagta hai? Raise your hands. Kitne logon ko ye topic difficult lagta hai? Come on, pehle raise your hands.
कितने लोगों को लगता है यार ये फ्रूट वगैरह बड़ा मुश्किल टॉपिक है, मुझे आता नहीं है. यस, सो आई विल मेक श्योर. कैन यू गिव मी 40 मिनट्स? ओ लवली, कैन यू गिव मी 40 मिनट्स? ओनली 40 मिनट्स, एंड इन 40 मिनट्स आई विल मेक दिस टॉपिक इजी फॉर यू. एग्जाम्पल भूल जाते हैं, राइट? मैं आपके लिए निमोनिक्स बनाने वाली हूं इस टॉपिक के. और आज ऋतिक का बर्थडे है, सो लेट्स विश ऋतिक. ऋतिक, विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे. और जितने लोगों को ये टॉपिक मुश्किल लगता है, डोंट वरी, आई विल मेक दिस टॉपिक वेरी वेरी सिंपल फॉर यू. चलो, सो लेट्स कम टू द आउटरमोस्ट वॉल ऑफ द फ्रूट विच इज कॉल्ड पेरिकार्प. अदर पार्ट सच इज टेपल. टेपल क्या होता है? सेपल प्लस पेटल. सेपल प्लस पेटल, जिसको पेरियांथ कहते हैं उसको टेपल भी कह सकते हैं. थैलेमस रिसेप्टिकल, ये बेस, जो ये बेस फ्रूट बना सकता है. सो जब भी फ्रूट थैलेमस से बनेंगे, फॉल्स फ्रूट या सूडो कार्प बनेंगे, जैसा अभी मैंने आपको एप्पल में दिखाया, करेक्ट? सो फ्रूट इज अ मैच्योर्ड ओवरी. ओवरी की जो वॉल होगी उसको पेरिकार्प कहेंगे. फर्स्ट पॉइंट, फ्रूट इज मैच्योर्ड ओवरी. सेकेंड पॉइंट, फ्रूट की वॉल पेरिकार्प है. थर्ड पॉइंट, रिसेप्टिकल से भी फ्रूट बन सकते हैं, वी कॉल इट अ फॉल्स फ्रूट. सुपीरियर ओवरी, इंफीरियर ओवरी, सब कुछ मैं आपको डिटेल में समझाऊंगी. यू कैन सी रिसेप्टिकल से फ्रूट बना हुआ इन अ एप्पल. सो लेट्स कम टू द स्ट्रक्चर ऑफ द फ्रूट. एप्पल्स आर पोम्स. Apples are pomes, pomes, because they are false fruits. They develop from the base or the receptacle. Receptacle ये होता है बेटा, जिसमें फूल लगता है ना. अगर आप कभी भी फूल देखो तो उसका जो बेस होता है, बेस, उसको रिसेप्टिकल कहते हैं. जब भी अंदर का पार्ट, यू सी द सीड इज वेरी वेरी हार्ड इन साइड, दैट इज कॉल्ड अ ड्रूप. मैंगो में भी तो ऐसा ही होता है, दैट दिस फ्रूट बिकम्स सॉफ्ट आउटसाइड एंड देयर इज अ हार्ड सीड इन साइड. तो फ्रूट के जनरली दो पार्ट्स होते हैं. एमसीक्यू पॉइंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज पे अटेंशन. बड़े प्यार से, बड़े आराम से, धीरे धीरे प्यार से पढ़ते हैं हम आज की क्लास. एक होता है पेरिकार्प. पेरिकार्प है जो बाहर का पार्ट है. इट इज एक्चुअली द आउटर वॉल ऑफ द ओवरी. इज दैट लेयर जिससे फ्रूट डेवलप हुआ है. पेरिकार्प के तीन लेयर्स हैं. क्या क्या तीन लेयर्स हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. सबसे बाहर का लेयर कहलाता है एपिकार्प. इसको एक और नाम भी दे सकते हैं, एक्सोकार्प. इट्स द आउटरमोस्ट लेयर ऑफ द पेरिकार्प, जो स्किन का, जो फ्रूट का स्किन बनाएगा. जो बीच का फ्लैशी पार्ट होता है, जिसको यूजुअली एडिबल कहते हैं, जो हम खाते हैं एडिबल, वो होता है आपका मीसोकार्प. ये बीच का थिक फ्लैशी जूसी एडिबल पार्ट है. और सबसे अंदर का पार्ट, जिसको ऑब्वियसली हम पिथ कहते हैं, जिसके अंदर यूजुअली सीड्स होते हैं, उसको हमने कह दिया एंडोकार्प. तो सबसे बाहर का एग्जिट वर्ड से एक्सो, एग्जिट, मिडिल वर्ड से मीसो, एंट्री वर्ड से इनसाइड का पार्ट एंडोकार्प. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप देख रहे हो तो मैं क्लास बहुत स्लो ले रही हूं, बहुत आराम से आपको पढ़ा रही हूं, बिकॉज ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. अगर ये समझ में आएगा तो सब कुछ आगे आगे हमें समझ में आता रहेगा. अब हम आते हैं टाइप्स ऑफ फ्रूट्स पे. इन तीनों में बच्चों को बहुत डाउट होते हैं और हर बार बच्चे इन सिंपल क्वेश्चंस में गलतियां करके आते हैं. लेट मी टेल यू, एवरी ईयर वन क्वेश्चन विल कम फ्रॉम सिंपल, एग्रीगेट, मल्टीपल और कंपाउंड. ये तीनों मैं आपको बहुत डिटेल में समझाऊंगी. लेट्स स्टार्ट विद सिंपल फ्रूट. वी विल कम टू अ ग्रुप ऑफ फ्रूट्स कॉल्ड एग्रीगेट फ्रूट्स, और इन्फ्लोरेसेंस से निकले हुए फ्रूट मल्टीपल और कंपाउंड फ्रूट. सो वन बाय वन लेट्स मूव अहेड. लेट्स कम टू सिंपल फ्रूट्स. अगर आप स्लाइड्स देखोगे, एक एक चीज को बहुत डिटेल में समझाया गया है. जस्ट बी लिटिल पेशेंट,
क्लास फिनिश होगी उसके बाद मेंटी करेंगे, पहले हम क्लास में ध्यान देंगे. डन. दे आर फॉर्म फ्रॉम मोनो और पॉली कार्पलरी सिंकार्पस ओवरी. दिस वर्ड इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट. सिंकार्पस ओवरी वो ओवरी होती है जो फ्यूज्ड है, राइट, जिसके लोब फ्यूज्ड है. अगर ओवरी अलग अलग हो, वेरी वेरी गुड रिस्पॉन्स. अगर ओवरी अलग अलग हो तो उसको एपोकार्पस कहते हैं. करेक्ट. मोनो का मतलब है एक कार्पल, पॉली का मतलब है मेनी कार्पल. कार्पल इज द यूनिट ऑफ द ओवरी और ये सारी यूनिट्स फ्यूज्ड है. सो एक कार्पल हो या बहुत कार्पल हो, ये सारे फ्यूज्ड है सिंकार्पस. फ्रूट हो सकता है ड्राई हो या फ्लैशी फ्रूट हो. इट कुड बी ड्राई फ्रूट, डिहाइसेंट, इनडिहाइसेंट. अगली स्लाइड पे करवाने वाली हूं मैं आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है. जो भी ड्राई फ्रूट होगा उसकी जो कवरिंग होगी बहुत थिन होगी, हार्ड होगी या ड्राई होगी. पेरिकार्प, आउटर कवरिंग. जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो तीन तरह के होते हैं. डिहाइसेंट, डिहाइसेंट वो फ्रूट्स होते हैं जो पकने के बाद फटके डिस्पर्स हो जाएं, राइट. जब फ्रूट पके, डिहाइसेंट का मतलब होता है बिल्कुल सूख जाना. तो जब फ्रूट पक गया है तो वो बिल्कुल ड्राई होकर फट जाए और सीड्स वगैरह बाहर गिर जाएं, बर्स्ट, राइट. पकने के बाद इट इज अबाउट टू बर्स्ट, फट जाए, वो डिहाइसेंट कहलाता है. एकिनियल और इनडिहाइसेंट जो ना फटे, सीजोकार्पिक की फोटोज में आपको दिखाऊंगी तो डिटेल में समझ में आएगा. इज दैट क्लियर? तो अगर आप ध्यान से देखो तो आप देखोगे कि एवरीथिंग इज बीइंग एक्सप्लेन्ड इन डिटेल. ये देखिए डिहाइसेंट, ये देखिए कॉटन. अगर आपके घर में कभी भिंडी लगी होगी तो जब भिंडी पक जाती है, जब भिंडी पक जाती है तो इसमें ऐसी ऐसी लाइंस बन जाती हैं. करेक्ट. जब कॉटन पक जाती है तो देखो ऐसे खुल जाती है. जब मटर पक जाता है तो वो ऐसे खुल जाता है, पेड़ पे लगा लगा ही. सो इसका मतलब है डिहाइसेंट. कितनी आज मैं क्लास स्लोली ले रही हूं. आई नो लेरॉय, पे अटेंशन. मैंने हाई भी किया था. अब जो बातें करेगा उसकी पिट्टी होगी क्लास के बीच में. यस, मस्टर्ड ऑल्सो. दीज फ्रूट्स आर ड्राई, सूखे हुए. इनमें बहुत सीड्स होते हैं और ये स्प्लिट हो जाते हैं. दे ओपन अप, दे स्प्लिट ओपन एट मेच्योरिटी. एग्जाम्पल पाइसम सेटाइवम. आज की क्लास लगा लो और इसके बाद आपको कभी भी प्लांट मॉर्फो कहीं और से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, राइट. गॉसिपियम, गॉसिपियम इज कॉटन. एबेल मोस्कस, एस्क्यूलेंटस. एस्क्यूलेंटस बोल दिया मतलब लेडीज फिंगर. ये जो तीनों एग्जाम्पल है, मैंने सिर्फ वही एग्जाम्पल रखे हैं जो एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से 500% एग्जाम में आने का चांस रखते हैं. अब आ जाइए आप इनडिहाइसेंट फ्रूट्स पे. इनडिहाइसेंट फ्रूट वो होते हैं जो खुल के पक्के सीड बाहर नहीं निकालते. आपने कभी, अगर आपने खेती देखी होगी या अगर आपने खेती की होगी तो आपने देखा होगा थ्रैशर्स होते हैं, वीट को, पैडी को, राइस को ऐसे मारना पड़ता है. देखा है आपने थ्रैशिंग, ऐसे मारना पड़ता है. बस मुझे ये बताओ, यस, ऐसे मारना, यस, इसको थ्रैशिंग कहते हैं. थ्रैशिंग क्यों करना पड़ता है? ये थ्रैशर्स होते हैं. जिन लोगों ने खेत में काम देखा होगा, काम होते हुए, तो उनको पता होगा थ्रैशर करके एक इंस्ट्रूमेंट आता है. ये मारने से ही जो इसका कवर है, ग्लूम्स, इसके कवर को क्या कहते हैं? एमसीक्यू में आया हुआ है, ग्लूम्स. तो जब हम इसको मारते हैं, थ्रैश करते हैं, तभी वो ग्लूम्स ओपन होते हैं और तभी जो सीड है वो बाहर निकलता है टू रिमूव द ग्रेन्स. सो एकिन्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड. एकिन का एग्जांपल है ओरिजा सेटाइवा, दैट मींस राइस, पैडी, ट्राइटिकम एस्टिवेल, वीट, हेक्साप्लॉयड है ये, 6N, सारे के सारे एमसीक्यू क्वेश्चन. जी मेज, मक्की, एकिन्स, दीज फ्रूट्स डू नॉट बर्स्ट एट
मैच्योरिटी. मैच्योर होने पे ये बर्स्ट नहीं होते. प्लीज मैं एक एक वर्ड जो एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है. राइस व्हीट मेज दे आर लिबरेटेड ओनली बाय डिकेइंग ऑफ द पेरिकार्प. जब बाहर का पेरिकार्प सड़ जाएगा या टूट जाएगा तभी वो रिलीज होंगे. और राइजा सटाइवा राइस, ट्राइटिकम एस्टिवेल व्हीट एंड जी मेज मक्की. सो बस मुझे इतना बताओ ये दोनों आपको क्लियर हैं? Dehiscent and indehiscent fruits, are they clear? Yes, dehiscent, indehiscent fruit, are they clear? Everybody, क्या होता है dehiscent जो फट जाए, क्या होता है indehiscent जो नहीं फटे? इनके तीन तीन एग्जाम्पल मैंने आपको करवा दिए. मक्खन क्लियर कॉन्सेप्ट हो चुका है और इनके तीन तीन एग्जाम्पल मैंने आपको करवा दिए जो एग्जाम्स में आते हैं. अब एक क्विज कर ले. Quiz. And आप लोग please share करोगे. Today will you please share the video? Make sure we get some more members added to our amazing family. चलिए तो quiz करते हैं. बताइए a fruit which develops from a condensed inflorescence. छोटी सी inflorescence, condensed inflorescence. बताइए अक्षरा, सारा, जीना, स्वाति, नैतिक, नेहा, सोनम. बताइए इज इट सब ए आंसर भी आ गया, बी भी आ गया, सी भी आ गया, डी भी आ गया. पूरा हंग पार्लियामेंट कर दिया आप लोगों ने. इट्स अ कॉम्पोजिट. कॉम्पोजिट का मतलब ही होता है छोटा सा. कॉम्पोजिट का मतलब ही होता है जो ग्रुप बनाए. राइट, कॉम्पोजिट फ्रूट. जहां पर भी आपने एक बहुत लंबा चौड़ा इन्फ्लोरेसेंस नहीं लिया, कॉम्पोजिट पूरा इतना छोटा सा, दैट्स कॉल्ड एज कॉम्पोजिटी. अब आ जाओ आप सीजोकार्प और स्प्लिटिंग फ्रूट पे. यही पूछ रहे थे ना सीजोकार्प. ये रहा आपके लिए कैस्टर. कैस्टर का सीड ऐसा होता है और इसके आगे ये लगा होता है. अच्छा कोई भी मुझे बता सकता है कैस्टर के सीड के आगे ये क्या लगा है? कॉम्पोजिटी. ये क्या है? कैरंकल. कैरंकल एक्स्ट्रा फूड होता है, बहुत ऑयली होता है. ये एमसीक्यू है. अरंडी का तेल कहते हैं इसको. कैरंकल. इज दैट क्लियर? सो सीजोकार्पिक और स्प्लिटिंग फ्रूट, ये फ्रूट ब्रेक हो जाते हैं इनटू अ नंबर ऑफ इंडिहाइसेंट बिट. देखो कितना मजेदार है सीजोकार्प. देखो तो सही, फ्रूट ब्रेक हो गया. पिन ड्रॉप साइलेंस. फ्रूट ब्रेक हो गया तो डिहाइसेंट है, पर जो ब्रेक होके पार्ट बने ना वो अनब्रेकेबल है. समझ में आया? फ्रूट ब्रेक हो गया, द फ्रूट्स ब्रेक. नंबर ऑफ इनडिहाइसेंट बिट्स, जितने कार्पल उतने पीसेस. और हर एक पीस क्या है? इंडिहाइसेंट. इज इट क्लियर? डाउकस कैरोटा, यूफोर्बिया, जिरेनियम, रिसिनस इज कैस्टर. ये सब ऐसे लगे होंगे, ऐसे देखो, ऐसे ये ब्रेक हो गए, एक दो तीन चार. पर ये पार्ट्स क्या है? इंडिहाइसेंट. इज इट क्लियर? ये सब लगे हुए हैं, गोला बन गया. यस, कैस्टर मान लो ऐसा है, जिरेनियम भी ऐसा होता है, ऐसा. ये देखिए फ्रूट ऐसा है, ये नजर आ गया फ्रूट. कैन यू सी द फ्रूट हियर? तो इससे एक दो तीन चार पांच, पांच पीस नजर आ गए. अब इसको ब्रेक करो, पांच पीस बन गए. पर ये पीस आगे ब्रेक होंगे, ये डिहाइसेंट है आगे चल के नहीं. आया समझ में? ये देखो कितने सारे हैं. इज इट क्लियर? इट्स वेरी इजी. सो ये पहले सारे जुड़े हुए हैं, देन इट ब्रेक्स इनटू इंडिविजुअल पीसेस. बट इंडिविजुअल पीसेस डोंट ओपन. क्या ये ओपन होगा सीड निकालने के लिए? क्या ये ओपन होगा सीड के लिए? नो. यस नो. इज इट क्लियर?
Let's come to simple fleshy fruits. Fleshy, right? Oh, they are simple fleshy fruits. These fruits are simple. Ek ek fruit hai. Group nahi hai, cluster nahi hai. Ek ek fruit hai. Like groundnut. Yes, Mehakdeep. Right? Pericarp is fleshy and edible. Jo outer part hai, pericarp. Pericarp is fleshy. Outer part is pericarp. So pericarp is fleshy and edible. So if the pericarp is fleshy and edible, it's differentiated into three layers. Outermost part epicarp, mesocarp, endocarp. Teen parts hai iske. Epicarp, outermost, mesocarp, beech wala, endocarp. Droop pe to har saal questions aate hain. Single ek, ek ek fruit hota hai, fleshy hai. Jo seed ka part hai, wo bahut hard aur stony hota hai. Can you see the seed part? Can you see the seed part? It's very, very hard and stony. Cherry ka seed aisa hota hai, prunus avium. Apricot, prunus armenica. Plum, prunus domestica. Cocos nucifera. Coconut bhi aisa hi hota hai. Is it clear? And prunus spinosa is slow. Understood? So what is a droop? Jo sabse bahar ki covering hoti hai usko epicarp kehte hain. Very important. Sabse bahar ki covering ko epicarp kehte hain. Mango mein bhi yahi hota hai. Ye jo bahar ki covering hai epicarp, testa and tegmen are seed coats. Testa tegmen se confuse mat ho. Testa and tegmen are seed ke covering, seed coats. To ye jo epicarp hai, ye epicarp bahut fleshy ho jati hai. The epicarp becomes very, very fleshy. Is that clear? Let's come to berries. Berry, imagine, bahut MCQ aate hain berry pe. Bahut MCQ. Yes, a berry is a single fleshy fruit without a stone. Stone kis mein hota hai? Positive. Droop. Stone negative. Aaj ki class ki speed is very, very slow. Stone is negative in berry. Is it clear? Positive in droop. Ye aapka seed hai. Seed maan lo. Seed. To seed ki coverings hoti hai. Seed ki coverings kehlati hai testa tegmen. Seed ki coverings. Is it clear? Testa and tegmen are the coverings of the seed. Epicarp, mesocarp, endocarp are the coverings of the fruit. Right? So, kiwi ka fruit dekho aap. Actinidia kinensis. Banana, musa. MCQ question. Musa word aata hai. Coffee, passion fruit, passiflora, peppers, capsicum, tomato. MCQ question at least 7 to 8 times. Not a vegetable, it's a fruit. Lycopariscon esculentus. It's a fleshy fruit. Stone nahi hai. Fleshy fruit hai. Stone nahi hai. Stone is the hard inner part. Stone hota hai droop mein. Agar sirf fleshy part hai, usko kehte hain berry. Testa tegmens are the seed coats. What is aggregate fruits? Aggregate is a group. Menti aa raha hai. Please pehle attention dijiye. The aggregate foods are formed by polycarpellary epocarpus ovary. Poly matlab many carpels. Aggregate to group hai. Aggregate ka matlab hi group of fruits hai. तो अगर मैं पॉलीकार्पस कह रही हूं मतलब मेनी फ्रूट्स. आपने कभी स्ट्रॉबेरी में देखा ये सब सीड्स हैं मतलब ये सारे एक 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 फ्रूट. पेज पे मैंने लोटस की फोटो डाली थी बहुत पहले. कम्युनिटी पेज पे मैंने एक बार लोटस की फोटो डाली थी बहुत पहले. फ्रूटलेट छोटा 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 पार्ट क्या कहलाता है? फ्रूटलेट्स. इज दैट क्लियर? छोटे छोटे फ्रूट्स फ्रूटलेट कहलाते हैं. कल रात को आपने फोटो देखी थी. मैंने बुक और पेन और कैंडल की फोटो देखी थी डाली थी. याद आया कल? सो कल रात को मैंने एक बुक पेन और कैंडल की फोटो डाली थी आपको पढ़ने के लिए. यस. और उसके बाद जब मैं रात को घर जा रही थी अराउंड 11 o'clock,
क्लास खत्म करके तब भी मैंने एक लाइव लेक्चर लिया था और आपको बोला था कि अच्छे से पढ़ाई करो. और आपको पता होना चाहिए आज 11:30 बजे हम पूरा 45 मिनट्स में रिकॉर्ड में पेपर डिस्कस करेंगे. और आज शाम को 5 बजे मैं आपको केमिस्ट्री के हैक्स दे रही हूँ. स्पेशली ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मैंने हमेशा फुल ऑन फुल स्कोर किया है, तो मैं आपको स्पेशली ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के हैक्स दूंगी. यस, सो प्लीज ये सारी की सारी चीजें देखना मत भूलिएगा. बर्न द मिडनाइट ऑयल. जितनी आप रात को मेहनत करेंगे उतने ज्यादा आपके नंबर आएंगे. या सुबह जल्दी उठिए या रात को मेहनत करिए, पर मेहनत तो करनी ही है. राइट, शेयर योर ग्रुप्स. सो ये कलेक्शन होता है. सी, यहां भी देखो कलेक्शन है. छोटे छोटे एकीन्स. रास्पबेरी इज अ कलेक्शन एंड कलेक्शन ऑफ ड्रूप्स. एंड कस्टर्ड एप्पल इज अ कलेक्शन ऑफ बेरीज. स्ट्रॉबेरी इज अ कलेक्शन ऑफ एकीन्स. रास्पबेरी इज अ कलेक्शन ऑफ ड्रूप्स बिकॉज बीच में से सीड निकल जाएगा. एंड कस्टर्ड एप्पल इज अ कलेक्शन ऑफ बेरीज. ये जो लास्ट की लाइन है ये इतनी इंपॉर्टेंट है कि मैं बता नहीं सकती. तो एग्रीगेट फ्रूट्स क्या होते हैं? ग्रुप. एग्रीगेट फ्रूट्स क्या होते हैं? वेरी गुड रचना. ग्रुप. तेजिंदर लीची पे मैं आऊंगी, लीची अलग चीज है. करेक्ट. स्ट्रॉबेरी इज अ कलेक्शन ऑफ एकीन्स. रास्पबेरी इज अ कलेक्शन ऑफ ड्रूप्स. एंड कस्टर्ड एप्पल इज अ कलेक्शन ऑफ बेरीज. प्लीज स्ट्रॉबेरी पे बहुत ज्यादा क्वेश्चन आए हुए हैं. मल्टीपल और कंपाउंड फ्रूट. ये देखा आपने पाइन एप्पल. ये देखा, ये क्या है बताओ कोई? वेरी गुड सोनम. ये क्या है बताओ? ये क्या है बताओ? आद्रिका, जीनब, साक्षी, नेहा, ये क्या है? जैक फ्रूट. कटहल है ये. जैक फ्रूट. ब्लूबेरीज. ये क्या है? फिग, जिसको हम अंजीर कहते हैं हिंदी में. वी कॉल इट अंजीर. फिग, दिस इज जैक फ्रूट. कटहल. तो अगर एक इन्फ्लोरेसेंस, कल हमने इन्फ्लोरेसेंस पढ़ी डिटेल में, मैंने आपको आई टुक यू टू बोटानिकल गार्डन ऑल्सो. सो हमने इन्फ्लोरेसेंस, अगर पूरी इन्फ्लोरेसेंस, पूरे का पूरा बंडल, पूरी इन्फ्लोरेसेंस अगर फ्रूट बन जाए, इट्स कॉल्ड एज मल्टीपल फ्रूट. पूरी इन्फ्लोरेसेंस. इज इट आसमा? वेरी नाइस. तो इसको कहते हैं सोरोसिस और साइकोनस. ये साइकोनस, ये सारे फूल हैं. ये सारे छोटे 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 फूल हैं. ये इंडिविजुअल फ्लावर्स हैं. सोरोसिस डेवलप्स फ्रॉम स्पाइक और स्पैडिक्स. मैंने आपको वो फोटो दिखाई थी जहां वो सफेद कलर का पत्ता था और ऊपर फूल निकल रहा है. डिड आई शो यू द फोटो? सफेद कलर का ऐसे पत्ता था और ऊपर फूल निकल रहा है. कल भी हमने किया था एंथूरियम. राइट, पाइनएप्पल का फूल वैसा होता है. जैक फ्रूट भी वैसा होता है. मलबरी भी वैसा होता है. हाइपेंथोडियम. अगर इनफ्लोरेसेंस इस शेप की है, इसके अंदर फूल लगे हैं, मैं एक एक्स्ट्रा क्लास लेकर ये एक्स्ट्रा चीजें और डिटेल में कराऊंगी. अगर इनफ्लोरेसेंस इस शेप की और अंदर फूल लगे, देखो देखो अंदर फूल लगे हैं, दैट्स कॉल्ड अ हाइपेंथोडियम. साइकोनस. फाइकस. फाइकस इज अंजीर. फिग. फाइकस कैरिका. बैनियन ट्री. इज इट क्लियर? कैन यू सी? अभिषेक थैंक यू सो मच. कैन यू सी एक एक चीज कितनी अमेजिंग स्लाइड्स बनी है? एवरीथिंग इज क्लियर. सोरोसिस, सोरोसिस डेवलप होता है स्पाइक से. साइकोनस डेवलप होता है हाइपेंथोडियम से. ये आप लोगों को याद करना पड़ेगा. अब आ जाइए आप स्ट्रक्चर ऑफ सीड. फ्रूट इज मेंट फॉर डिस्पर्सल. कोई फ्रूट खाएगा, बीज कहीं और जाकर गिराएगा. कोई फ्रूट खा रहा है, बीज कहीं और जाकर गिराएगा. सो बीज, सीड हमें डिटेल में पढ़ना है. अब मैं आऊंगी आपके टेस्टा और टेगमेन पे. तो सीड है, उसके ये फीचर्स होते हैं. टेस्टा टेगमेन. टेस्टा भी और टेगमेन भी, ये आउटर कवरिंग्स हैं. सीड कोट है. ये एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट करते हैं. सीड में एक पार्ट नीचे को जाएगा, इसको कहते हैं रेडिकल. ये जाकर बनाता है रूट. एक पार्ट ऊपर जाता है, इसको कहते हैं प्लूम्यूल. ये जाके बनाता है शूट. इज दैट क्लियर? राइट. सीड जब भी होता है उसके यहां पे एक डॉट होता है. इस डॉट को कहते हैं माइक्रोपाइल. माइक्रोपाइल, इससे वाटर अंदर जाता है और सीड डेवलप होना शुरू होता है. कॉटिलिडंस. अगर आप मकई के दाने को देखो तो एक कॉटिलिडन है येलो कलर का. ये
अगर आप राजमा को देखो, चने को देखो, तो दो कॉटिलेडन है, ये खाना स्टोर करता है। रेडिकल और ट्लूमियोल मैंने आपको बता दिया। रेडिकल का टिप कहलाएगा कोलियोराइजा टिप, प्लूम्यूल का टिप करवाएगा कोलियोप्टाइल, कोलियोप्टाइल। कॉटिलेडन के ऊपर का पार्ट एपिकोटाइल, अबव कॉटिलेडन। कॉटिलेडन के नीचे का पार्ट हाइपोकोटाइल, बिलो कॉटिलेडन। समझ में आ गया? एपिकोटाइल, अबव कॉटिलेडन। मैं सब कुछ रिपीट करती हूं। सीड, सीड में जहां से पानी अंदर जाएगा माइक्रोपाइल, रेडिकल नीचे, प्लूम्यूल ऊपर। प्लूम्यूल का टिप कोलियोप्टाइल, रेडिकल का टिप कोलियोराइजा। कॉटिलेडन के ऊपर का पार्ट एपिकोटाइल, कॉटिलेडन के नीचे का पार्ट हाइपोकोटाइल। सो ये रहा आपका डाइकोटिलेडन सीड, राइट? ये आपका एम्ब्रियो का एक्सिस है जिसमें एम्ब्रियो ग्रो करेगा। ऐसे नीचे जाएगा, ऐसे ऊपर, एक तरफ एक कॉटिलेडन, दूसरी तरफ दूसरा कॉटिलेडन। कॉटिलेडन बहुत स्वोलन होते हैं, करेक्ट? एम्ब्रियो के दो एंड्स होते हैं, एक ऊपर और एक नीचे, जिससे रूट बनती है रेडिकल, जिससे शूट बनता है प्लूम्यूल, करेक्ट? सीड कोट होता है प्रोटेक्शन के लिए। एक सीड कोट को बोलते हैं टेस्टा, एक सीड कोट को बोलते हैं टेगमेन, करेक्ट? और जो ये पार्ट होता है, ऐसे कॉनकेविटी देखा है ना आपने राजमा के बीज में, इस पार्ट को कहते हैं हाइलम। इसमें जो छेद होता है माइक्रोपाइल। एक एक चीज मैंने आपको डिटेल में पढ़ाई है। ये रहा आपका मोनोकॉट का सीड। मोनोकॉट के कॉटिलेडन को कहते हैं स्क्यूटेलम। वेरी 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 इंपॉर्टेंट। मोनोकॉट के कॉटिलेडन का क्या नाम है? स्क्यूटेलम। 100% एमसीक्यू क्वेश्चन। कॉटिलेडन के ऊपर का पार्ट अबव एपिकोटाइल, नीचे का पार्ट हाइपोकोटाइल, टिप रेडिकल का कवरिंग कोलियोप्टाइल, रूट का कवरिंग कोलियोराइजा। ये है रेडिकल की कवरिंग, प्लूम्यूल की, कोलियोप्टाइल तो प्लूम्यूल की होगी, और ये है रेडिकल की कवरिंग, रूट की कवरिंग। समझ में आया? इज इट क्लियर? और इसके बाहर एक प्रोटीनेशियस लेयर होती है, इसके बाहर एक लेयर होती है, उस लेयर का नाम होता है एल्यूरॉन लेयर। आप जब मक्कई खाते हो, व्हेन यू ईट, तो आपने देखा होगा छिलका निकल आता है, जो दालों का छिलका होता है, दैट्स कॉल्ड एज, यू आर राइट, एल्यूरॉन लेयर। फ्लोरल फॉर्मूला आज करवा दूं आपको, ये देखो कितनी मजेदार स्लाइड बनी है। छोटा सा है, कर ले, ज्यादा नहीं है, फटाफट से कर ले। यस, यू वांट टू डू फ्लोरल फॉर्मूलास, जल्दी जल्दी से कर ले ताकि ये चैप्टर बहुत अच्छे से खत्म हो जाए। यस एवरीबॉडी, कम ऑन, सोशम जोश। यस, लास्ट 5-10 मिनट्स, वी विल फिनिश इट ऑफ, कम ऑन। यस, चलिए। अ फ्लोरल फॉर्मूला इज अ सिस्टम रिप्रेजेंटिंग द स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर। इसमें हम कुछ लेटर्स यूज करेंगे, कुछ नंबर्स, कुछ सिंबल्स, एंड वी विल बी एबल टू डू द स्ट्रक्चर ऑफ अ फ्लावर। ओवरी की पोजीशन क्या है? अगर ओवरी सुपीरियर है, मेंटी आ रहा है, राइट? येस्टरडे का लेक्चर का पीडीएफ मिल जाएगा पीडीएफ, डोंट वरी। अगर ओवरी सुपीरियर है, मतलब ओवरी इज ऑन टॉप एंड एवरीथिंग एल्स इज बिलो द ओवरी, मतलब अगर ओवरी सुपीरियर है, अगर ओवरी सुपीरियर है, मतलब सब कुछ ओरिजिनेट बिलो द ओवरी ले रहा है। सो ओवरी के बिलो ओरिजिन ले रहा है, मतलब हाइपोगाइनस। हाइपोगाइनस इज इक्वल टू सुपीरियर ओवरी, क्योंकि हाइपोगाइनस इज फॉर ओरिजिन। सो ओरिजिन ऑफ फ्लोरल पेटल्स इज बिलो द ओवरी। अगर ओवरी इंफीरियर है, इंफीरियर ओवरी, मतलब ओवरी नीचे है और ओरिजिन ऊपर से ले रहा है, ओवरी नीचे है, दैट मींस ओरिजिन इज एपिगाइनस। ओरिजिन ऊपर से आ रहा है, राइट? हाइपोगाइनस इज इक्वल टू सुपीरियर ओवरी, एपिगाइनस इज इक्वल टू इंफीरियर ओवरी। इज इट क्लियर? तो फ्लोरल सिमेट्री, फ्लावर कैसा है? सिमेट्रिकल है, एसिमेट्रिकल है, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक।
पेटल सेपल स्टेमन कार्पल. चलो तो लेट अस डू दिस इन डिटेल. अगली क्लास में वी आर गोइंग टू स्टार्ट विथ टनन टनन बायो मॉलिक्यूल्स. डन. तो आइए बहुत ऑसम क्लास होने वाली अगली बायो मॉलिक्यूल्स वाली. तो उसके लिए आज ये चैप्टर हम खत्म करते हैं ताकि हम रिवीजन कर पाए. यस एवरीबॉडी. अगर ब्रैक्ट है बाहर, अगर हम ओवरी को, अगर हम एक फ्लावर को मेनी एक्सिस में डिवाइड कर सके, मेनी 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 एक्सिस में, दैट इज कॉल्ड एज एक्टिनोमॉर्फिक. एक एक्सिस में ये क्या है, दिस द फ्लावर इज कॉल्ड एज अपराजिता. This is a flower, very common in Hindi, we call it Aparajita. It is Clitoria ternatia. We call it zygomorphic, क्योंकि मैं इसको सिर्फ एक ही एक्सिस में डिवाइड कर सकती हूँ. अगर एक फ्लावर है जिसमें सिर्फ फीमेल पार्ट्स हैं, पिस्टिलेट. अगर एक फ्लावर है उसमें सिर्फ मेल पार्ट्स है, स्टैमिनेट. राइट. आपने बोगनविला देखा होगा, फ्लावर बड़ा छोटा होता है पर सेपल बहुत बड़ा होता है एंड कलरफुल. दैट इज कॉल्ड एज ब्रैक्टिएट. ब्रैक्ट नहीं है, ई ब्रैक्टिएट. राइट. बहुत छोटा ब्रैक्ट है, ब्रैक्टियोलेट. इसके लिए मैं बहुत माइक्रो लेक्चर्स भी लॉन्च करने वाली हूं, प्लांट फैमिलीज ऑन मंडे. करेक्ट. डोंट वरी, प्लांट फैमिलीज ऑन मंडे एंड ट्यूजडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद बायो मॉलिक्यूल्स एंड वी आर डूइंग अ लॉट ऑफ एक्स्ट्रा माइक्रो लेक्चर्स ऑन दिस. अगर फ्लावर किसी भी एक्सिस में कट हो जाए, एनी एक्सिस, एक्टिनोमॉर्फिक. फ्लावर सिर्फ एक एक्सिस में कट हो, जाइगोमॉर्फिक. स्टेमन, स्टेमिनेट. अगर मेल फ्लावर है, पिस्टिलेट. एंड बाइसेक्सुअल फ्लावर जिसमें दोनों होता है. मैंने अभी क्या बोला अलीशा, आपने सुना नहीं. मंडे को वी आर फर्स्ट गोइंग टू डू प्लांट फैमिलीज, ट्यूजडे वी विल स्टार्ट विथ बायोमोलिक्यूल्स. राइट. चलो आगे. कैलिक्स का सिंबल है के. कैलिक्स होता है आउटर ग्रीन पार्ट. सो आउटर ग्रीन पार्ट क्या कहलाता है, कैलिक्स. इसको हम अगर पांच कैलिक्स हैं, फाइव सेपल्स, पर सब अलग हैं, एपोसेपलस. अगर जुड़े हैं, ये देखिए, ये देखिए. राइट. गैमो, गैमोसेपलस इज जुड़े हुए. पॉलीसेपलस ये देखिए ग्रीन कलर के, ये देखिए बाहर है, अलग अलग है. कैन यू सी दैट एवरीबडी, कैन यू सी दैट. राइट. एपो एंड गैमो, गैमो इज टुगेदर, एपो इज सेपरेट. मैंने बाहर इसके क्या डाल दिया है, फाइव के बाहर ये डाल दिया, मतलब ये जुड़े हुए हैं. कोरोला, कोरोला इज एपोपेटलस गैमोपेटलस. अगर आपको याद होगा तो जब मैं आपको लेकर गई थी बोटैनिकल गार्डन में, तो मैंने आपको जुड़े हुआ फ्लावर दिखाया था, उसका नाम एलमेंडा बताया था, जो जुड़ा हुआ था. तो जब वो जुड़े हुए हैं, इट इज कॉल्ड एज गैमोपेटलस. गैमो मैंने बाहर ऐसा बना दिया, जुड़े हुए, ये जुड़ा हुआ है सेपल, ये अलग अलग हैं. इज इट क्लियर. दे कैन बी फ्यूज्ड और दे कैन बी टुगेदर. कैलिक्स एंड करोला, प्लीज उस लेक्चर को देखिए और आपको पता चलेगा मैंने आपको ये दिखाया हुआ है. एंड्रिशियम इज द मेल पार्ट. एंड्रिशियम देखिए, वन टू, और यहां भी मैंने आपको कट करके दिखाया था. आई शोन यू एंड्रिशियम. करेक्ट. थ्री स्टेमन्स आर फ्री, दो दो करके फ्यूज्ड है स्टेमन्स. नाइन स्टेमन्स एक साथ फ्यूज्ड है, एक फ्री है. एपीपेटलस मतलब जो एंड्रिशियम है, जो स्टेमन है, वो पेटल के ऊपर से निकल रहा है. स्टेमिनोड स्टेमन है ही नहीं. पिस्टिलोड पिस्टिल है ही नहीं. राइट. तो देखिए हम एंथर की बात कर रहे हैं, ये एंथर, एंथर है फ्री. एंथर तीन है, एक दो तीन. एंथर दो एक साथ जुड़ गए और दो एक साथ जुड़ गए, देखिए नौ एक साथ जुड़ गए, नाइन प्लस वन. एंथर पेटल के ऊपर लग गया, कैलिक्स के ऊपर, एपीपेटलस. एंथर स्टेराइल है, स्टेमिनोड. अब आ जाइए गाइनीशियम पे, बीच का गाइनीशियम. कम ऑन. दो कार्पल्स फ्री हैं, एपोकार्पस. तीन गाइनीशियम जुड़े हुए हैं,
सिनकार्पस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और डोंट वरी फैमिलीज मैं करवाऊंगी, राइट फैमिलीज मैं करवाऊंगी। मैं आपको दिखा देती हूं पहले, ये देखो, इसके बाद फैमिलीज करवाएंगे, इज दैट क्लियर? मंडे को फैमिलीज होंगी, उसके बाद ट्यूसडे को मोस्ट वांटेड चैप्टर। कल के लेक्चर के पीडीएफ नहीं मिले, अभी डाल देते हैं, अभी डाल देते हैं, डन डन। ये देखो कितना अमेजिंग माइंड मैप बनाया है। तो एक काम करते हैं, यहां से हम मंडे को शुरू करते हैं। यस, मंडे को हम दो स्लाइड्स पढ़िए, मंडे को शुरू करते हैं, बिकॉज अभी आप लोगों ने पढ़कर आना है फॉर द 11:30 लेक्चर। तो मंडे को मेरे को पता है, ये इसके लिए मुझे जोश बहुत हाई चाहिए, राइट? इसके लिए मुझे बहुत हाई जोश चाहिए। तो फैमिलीज और मैं ये मंडे को कराऊंगी, बायो मॉलिक्यूल्स के बाद एनाटॉमी करेंगे। डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। 40 मिनट पढ़ाई कर लो, सिर्फ 40 मिनट बचे हैं। शार्प 11:30 नीट पेपर, शार्प 11:30 नीट पेपर, डन। और यस्टरडे के लेक्चर्स में पीडीएफ में अपलोड करती हूँ। सो प्लीज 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 हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। फॉर द इंटायर टीम मेंटी से मंडे को शुरू करेंगे। मेंटी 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 मंडे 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 टुमारो आई एम गोइंग टू सी यू फॉर कल का। आपको पता है हाउ टू स्लीप लेस एंड स्टडी मोर? कल तो एक अमेजिंग लेक्चर होने वाला शार्प एट 11 o'clock, हाउ टू स्लीप लेस एंड स्टडी मोर, डन। सो कल 11 बजे आना मत भूलिएगा। कल मैं आपको बोलूंगी कम सोने और ज्यादा पढ़ने की ट्रिक्स। आज मिलूंगी शाम को 5 बजे केमिस्ट्री हैक्स के साथ, और 11:30 बजे मिलूंगी टन टन पेपर के साथ। यस बाय किड्स, डोंट फॉरगेट टू सी द पेपर, फुल पेपर, 10-15 क्वेश्चन नहीं करेंगे हम, फुल पेपर करेंगे। बाय।